ये है एंट वैल्यू FKBRI01 कीबोर्ड एंड ये मैंने अंडर 300 रुपीज़ में परचेज किया है विथ 1 ईयर वारंटी। कीबोर्ड का फर्स्ट इंप्रेशन काफ़ी अच्छा लगा इतनी कम प्राइस में। एंड सरफेस पे कार्बन फाइबर टेक्सचर फिनिश है। सारी कीज नॉर्मल शेप में है एंड अंदर वाइट मेम्ब्रेन यूज़ किया है। एंड इसमें की प्रेस मुझे वन ऑफ द बेस्ट लगा अंडर 300 रुपीज़ की रेंज में। अगर आप इसे टाइपिंग के लिए परचेस करना चाहते हो तो इसे आंख बंद करके परचेस कर सकते हो। टाइपिंग एंड साउंड टेस्ट एंड इसमें रुपी का सिंबल भी मिल जाता है। एंड अगर आपको मल्टीमीडिया की कंपलसरी चाहिए तो वो इसमें आपको नहीं मिलेगी। एंड LED इंडिकेशन ग्रीन कलर में है, नम लॉक के लिए, कैप्स लॉक के लिए एंड स्क्रॉल लॉक के लिए। एंड कीबोर्ड का वेट विदाउट केबल आप स्क्रीन पे देख सकते हो। USB एंड केबल की क्वालिटी भी काफ़ी इंप्रेसिव है, आप देख ही सकते हो। एंड केबल की लेंथ है 1.2 मीटर। एंड बैक साइड में एडजस्टेबल लेग्स दिए हैं टाइपिंग में कंफर्ट के लिए। एंड बेसिक गेमिंग वगैरह भी इस कीबोर्ड में आसानी से खेल सकते हो। तो ओवरऑल अगर आप फास्ट टाइपिंग सीखना चाहते हो लेकिन आपका बजट बहुत कम है तो ये कीबोर्ड आप कंसीडर कर सकते हो। बिगिनर के लिए काफ़ी बढ़िया है, इससे आप फास्ट टाइपिंग की प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हो। एंड अगर आपके पास PC नहीं है तो इसे स्मार्टफोन के साथ OTG से कनेक्ट करके आप टाइपिंग की प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हो।